हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में आप लोग का। तो बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट समाप्त हो चुका है। अब बचा हुआ है स्टेनोग्राफी टेस्ट, लेकिन इसमें बहुत तरह की समस्याएं आई हुई हैं, जिसके लिए आयोग ही जिम्मेदार है कि कोई चीज़ वह खुल के बताता नहीं है। कुछ न कुछ ऐसा रख देता है कि कैंडिडेट उसके उलझन में फंस जाते हैं। कैंडिडेट का टाइपिंग अच्छा भी गया है, बहुत लोगों का ख़राब भी गया है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात ये सोचने वाली है कि जो टाइपिंग टेस्ट का नोटिस दिया था 18 जून को, वो और पहले भी दिया जा सकता था। ठीक, वो जनवरी फरवरी में भी दिया जा सकता था, ये सबको पता है। और एडमिट कार्ड 11 तारीख को जो दिया वो और पहले भी दिया जा सकता था। चाहे 8 तारीख को जो पीडीएफ आया, वो पीडीएफ सिर्फ और सिर्फ बेमतलब का वहाँ मेहनत किया गया है 4500 पेज में, हर कोई जानता है। जबकि एक पेज का टाइपिंग नोटिस जनवरी फरवरी में नहीं बताया गया, वहीं वहाँ 4500 पेज का एक्स्ट्रा मेहनत कर दिया गया। इसलिए बेकार मेहनत वो हो गया। 11 तारीख को एडमिट कार्ड दे दिया गया, तो उसका कोई मतलब नहीं रह गया। एडमिट कार्ड डायरेक्ट आप जारी कर देते। लेकिन इसके पीछे साजिश था कि कैंडिडेट अपना सेंटर देख लेंगे पीडीएफ के माध्यम से, जो 4500 पेज का था। क्योंकि पीडीएफ से ये क्लियर नहीं हुआ था कि इसको क्या देना है, अगर इसीलिए 2 दिन पहले उसको क्लियर किया गया, क्योंकि विज्ञापन का उल्लंघन करते हुए ही दिया गया था एडमिट कार्ड। तब देखिए, इसके पीछे यही रीज़न था। सरकार को सब बात पता है। यहाँ देखिए, जैसे अमूमन परीक्षाओं में पीटी और मेंस 2 एग्ज़ाम होते हैं। जैसे हमारे इंटर स्तरीय परीक्षा में भी पीटी हुआ, रिजल्ट के आया, उसके बाद मामला कोर्ट में चला गया। अभी भी मामला चल रहा है, सबको पता है। क्योंकि परीक्षा में डिले भी हो गया, रिजल्ट आया फरवरी में, परीक्षा हुआ दिसंबर में। बीच में कोर्ट केस होना और आसान हो जाता है अगर लंबा टाइम मिल जाता है तो देखिए, वहीं है एक नियमावली बन रही है कि कर्मचारी चयन आयोग की स्नातक स्तरीय पीटी और मेंस परीक्षा वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पीय प्रश्न आधारित होती है। दोनों परीक्षाओं में अंतराल रहने के कारण चयन होने तक काफ़ी समय लग जाता है। यह भी देखा गया है कि पीटी के बाद मेंस परीक्षा से पहले कोई न कोई परीक्षार्थी किसी न किसी कारण से न्यायालय का दरवाज़ा खटखटा देता है, फिर नियुक्ति प्रक्रिया अटक जाती है। तो आयोग का भी यही साजिश था कि अगर हम 18 जून वाला नोटिस अगर हम जनवरी में देते हैं और अब परीक्षा लेना है जुलाई में, तो बीच में तो कोर्ट केस हो ही जाता और आयोग के अधिकारी को परेशानी होता। क्योंकि वहाँ नियमावली का घोर उल्लंघन हुआ था, यही कारण था कि डिले हुआ। और एडमिट कार्ड का साजिश आप लोग समझ ही रहे हैं। 13 से परीक्षा और 11 को क्यों दिया गया? तो 4500 पेज का पीडीएफ का मेहनत तो बेकार गया आयोग का। ये साजिश है कहीं न कहीं कैंडिडेट को नियमावली और विज्ञापन के विरुद्ध बहाली करने का। बहुत सारे स्कैमिंग भी हुए हैं। बायोमेट्रिक नहीं लिया गया है, जबकि अमूमन बायोमेट्रिक लिया जाता है ऑनलाइन एग्ज़ाम जितने भी होते हैं। फ़ोटो तो एक अलग चीज़ हो गया, बायोमेट्रिक होना चाहिए, तो वो भी नहीं लिया गया है। तो इसके पीछे क्या साजिश है? लेकिन इस पेपर से आप लोग देख पाते हैं कि आखिर आयोग ने ऐसा क्यों गेम किया कि ज़्यादा टाइम न दिया जाए नोटिस और परीक्षा के बीच में, और फटाफट एग्ज़ाम ले लिया जाए। क्या था भैया, आप 4500 पेज का पीडीएफ तैयार कर सकते हैं एडमिट कार्ड का, एक पेज का नोटिस नहीं तैयार करके बता सकते थे जनवरी फरवरी में? तो ये साजिश है। बहुत सारे कैंडिडेट निजी स्वार्थ के चलते समझ नहीं पा रहे हैं आयोग की भावनाओं को। जब उनके ऊपर पड़ेगा तो लगेगा कि हाँ, अब गलत हो रहा है। अभी जैसे बहुत लोग कह रहे हैं हिंदी में तो भाई 1500 स्ट्रोक हो ही नहीं रहा है, सीधे वर्ड पर लिया जा रहा है। छोटा छोटा वर्ड होगा तो उतना स्ट्रोक आएगा नहीं। वहीं अंग्रेजी में 2200 भी चल जा रहा है। तो इस पर भी 2 तरह का मत है। कुछ लोग कहते हैं कि वर्ड के आधार पर होगा, जो कि जेन्युइन यही है, जितना वर्ड दिया गया है सबको टाइप कर देना है। कुछ लोग कह रहे हैं स्ट्रोक पर होगा, तो अपना अपना निजी स्वार्थ हो गया ये। तो देखिए अब आगे क्या होता है, लेकिन आयोग की भावनाओं को आप लोग समझिए कि कैसे कैसे चक्रव्यूह रचा है। धन्यवाद। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।